तो देखिए, जिन बच्चों को भी या बड़ों को खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, दमा, छींक ये रहती है, उसमें उन लोगों में इम्यूनिटी की कमी होती है, यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता कम होती है, ज़रूरत से कम होती है। उसको बढ़ाए बगैर हम उनका इलाज नहीं कर सकते। और यूनानी में इसका इलाज है, लेकिन 5-6 महीने भी इलाज करना पड़ सकता है। यूनानी में देखिए, लिसोड़ा आप लिख लीजिए, लिसोड़ा, उन्नाब, लिसोड़ा और उन्नाब, ऐसे 100 ग्राम ले लीजिए। और अलसी, लिसोड़ा, उन्नाब, अलसी, तीनों चीज़ों को 100 ग्राम लें, पाउडर बना लें। और इसमें 10 ग्राम पीपलें, जो आपके किचन में लंबी लंबी होती हैं, 1-2 इंच की पीपलें कहलाती हैं, इसमें ये भी मिक्स कर लें। और 1 चम्मच सुबह निहार मुँह, यानी खाली पेट गर्म पानी या चाय के साथ खिला दिया करिए ये पाउडर। और ज़्यादा है तो रात को भी खिला दें। और इससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि आप उसको बाहर की चीज़ें, चिप्स, जो जितनी भी चीज़ें बाहर की मिलती हैं, बच्चे जिनको खाते हैं, उससे परहेज़ कराएं, उससे भी हमें बहुत नुकसान पहुंचता है। और खट्टी चीज़ें बिल्कुल नहीं खाएं, ठंडी और खट्टी चीज़ें अगर 5-6 महीने तक ना खाएं और ये नुस्खा इस्तेमाल करें तो बच्चे को फ़ायदा होना मुमकिन है। ऐसे ही हकीम साहब के तजर्बे का फायदा उठाने के लिए हमारे चैनल हकीम सुलेमान खान को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाना ना भूलें, ताकि हकीम साहब के घरेलू नुस्खों से ज्यादा आप फायदा उठा सकें।